राम राम, स्वागत है एक नए व्लॉग वीडियो में। तो आज आप आए रहा मोटरसाइकिल की सर्विस करावा के लिए। आज मोटरसाइकिल की सर्विस कराने आए रहा है दुकान आ रही और बारी अपनी मोटरसाइकिल सर्विस के लिए करा दी है। ऑयल निकल रहे हैं, देखो ऑयल चेंज करा रहे हैं पहले। तो ऑयल खराब होगा, सही है खराब होगा। 2-2.5 साल होगी तो सर्विस कराया। हाँ 2 साल 2.5 साल है। नंबर प्लेट भी है, नंबर प्लेट कंपनी में दूसरी मंगाई है जो पहले वाली जो यहाँ की है। अब आप यहाँ की नंबर प्लेट भी चेंज करवा सा, दोनों ही आगे पीछे की नंबर प्लेट दोनों चेंज करा सा। सर्विस चल रही है। वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब करो। खुलने लाग रही है। यूट्यूब पर बनाया करूँ मैं। अच्छा हाँ तो अपलोड कर रहे हैं भाजी भी है। हाँ व्लॉग बनाया करूँ जानी। हाँ थाने भी ठंडाई शो। बाइक की सर्विस कराने आए हैं आज। दो साल बाद हो रही है इसकी। तो इसका जो अंदर का है लेदर है, बूट्स हैं वो गए, देखो यहाँ से ख़राब हो गए, ये चेंज होंगे। और फिल्टर सब की जो है ना वॉशिंग हो रही है, वो देखो वहाँ पे लगा दी। ये पेट्रोल के सब की धुलाई हो रही है, हर एक चीज़ की एकदम से बढ़िया से करवाएंगे सर्विस। 2-2.5 साल होगा। चाबी लोग मेरे को तो खुले को नहीं हो, दूसरी चाबी गाल सी जना खुल जी। पतली चाबी हो ना, पतली यहाँ खोलने भी और ठीक है। इनकी चाबी है, इनकी चाबी से खोल के देखते हैं। सब कुछ खुल रही है, हर एक चीज की अंदर से पूरी करवाया। कंपनी तो एयर फिल्टर है वो क्लियर कर वापस सेट हो गए काम। तो एयर फिल्टर सेट है, पुलिस कर मगना देंगे। नंबर प्लेट के लिए ऐसे जुगाड़ कर रहे हैं। अभी इसके ऊपर ऐसे सेट हो जाएगी और ऊपर का ये वाला कंप्लीट हो है। इसकी जो है ये लगा रहे हैं। ये आई के साग ही कर लियो। हाँ अब बताओ बेरो बड़ी सी नए लेदर के लाए ही हैं। देखो बढ़िया बस होगा खराब जगह बढ़िया नया लेदर। हाँ ये होगा सेट। टेस्टिंग चल रही है।
तो अब ढेर ख़राब होगा बुश ला लें ख़राब होगा। हाँ अब अभी गला लेते हैं। सब कुछ एकदम फिटम फिट चल रहे काम, कोई भी कटौती नहीं रहनी चाहिए बच्चे। आगे को टाइट खुल रहे हैं को के निकले जाने पैकिंग चल रही है। वो तो सही है क्या आगे सिस्टम है एक तो सो क्यों सही है। तो डन है मोटरसाइकिल की सर्विस कंप्लीट होगी। सब कुछ ओके करा दिया। अब वैसे तो डन है मोटरसाइकिल की सर्विस कंप्लीट होगी। सब कुछ ओके करा दिया। अब वैसे